कहाँ जा रही है? नाच देर क्या हूँ, खराब है। खराब ना आ जाए, बढ़िया है। अरे पंछीन के डाल के आ रही हूँ, पंछीन के। पंछी ला के इतना नाच कहाँ धरो, फालतू को बिगाड़ने के लिए। ये तो दान पुण्य का काम है, सराधन में दान करना चाहिए, खाने चाहिए चीटी वीटी सब। हाँ, दान पुण्य कर दो सब, खाओगे फिर ऐसी को। जितना ज्यादा दान करेंगे 4 गुना ज्यादा देगा भगवान। हाँ, देखो। देगा नहीं देगा बटू? बोलो देगा। वो बता। कहाँ देगा? कहाँ गिरने जा रही है यू? हाँ, गेहूं। गेहूं ने बिगाड़ दे, क्यों जा रही है ये तेरी महतारी? कहाँ को जा रही है? कहाँ ते आमे इतने गेहूं बिगाड़ने को? अभी 100 रुपया का दुकान पर लेके आया हुआ तू। दुकान पर तो कहाँ ले आया है? कहाँ ले आया दुकान पर ते? क्या को नोट लेगा? हैं? क्या को नोट लेके गया? कौन दबा के लाया है? ना, बहुत मारूंगी। एक तो खा, कभी काटू दे ही है। माने ना माने, दोनों माँ बेटे ने कर दूंगी संत। अच्छा, कभी ना मारा है? ना मारा कभी? चीकू बताऊं? बताऊं? बताऊं तो काटू तो काट ही दूंगी दे ही है। ऐसे ही करें उल्टे सीधे काम। पागल है रे। चल नाच के दिखा, नाच नाच। नाचो नाचो, दोनों भैया नाचो, दोनों भैया डांस करो, दोनों भैया। भैया के लग जाएगी बटुक भैया के। का बनाया हो सब्जी? रोज इन आलन नहीं बना के धरती रह कर, इन आलन नहीं सटकते रहे सब। आला खा के और होते जा रहा हो 1 कुंटल वजन। हरी सब्जी दाल ना, दाल बना लो, चटनी बना लो, छाए चला लो, दही धरी वाले धरे रहा के रही लग का खूब बन जाए, खूब बन जाए। दही कोई ना खा रहा, छाए बन जाए, रोटी पर लेकर आवे हो हम। रोज आला ने घोट के बैठ जाए, खाए का और वजन बढ़ता जा रहा। कम खा ले को भूखे मर जाए, मैं रोटी तो खाई जा फिर पेट में, भूखो मरो जाए। तो मैं है को हो 1 किलो है तो पावर भी ना हो कम। चीज ऐसी बनावे खाने को उल्टे सूदे। हाँ, ख्याल रखे, कभी कच्चे, कभी नमकीन चावल, कभी पूड़ी, कभी परामटेन, तो वजन कम है रहे। बना दे झड़ पर रोटी, भूख लग रही है वो। तब जल्दी देसी बना बनू, छुट्टी करो। इन्वर्टर जन कैसे हुर्र हुर्र कर रहा हो। कभी कभार चूल्हे पे भी थपेल ले करो, गैस पे थपे रहो। तुम्हें बहुत गर्मी लगे, चूल्हे पे बैठ कर ले में रोटी। गैस पे थपुर के रेन घिसड़े ने गैस के खा के और गैस बने दुनिया भर की। गैस ही भर रही है तो पेट में। और का इनकी गैस की खा के ही फूल रहे सब।